ऑल राइट गाइज, वेलकम टू ईसा व्लॉग। अगेन वी आर बैक विथ न्यू वीडियो। सो गाइज, आज का व्लॉग मतलब फोटोशूट पर नहीं है। आज का व्लॉग मतलब आपको पिछले व्लॉग में मैंने बताया था ना, मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट हैक हो चुका है। आपने सही सुना, मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट हैक हो चुका है। तो आज मेरे भाई का मोबाइल आ चुका है। सो आपको दिखाऊंगा अनबॉक्सिंग भी करके, और इंस्टाग्राम के इस बारे में भी आपको बताऊंगा क्या हुआ था इंस्टाग्राम का अकाउंट को मेरे। और मेरे भाई का फोन भी आ चुका है, अनबॉक्सिंग सो इसको अनबॉक्सिंग करेंगे अभी। भाई डबल कंटेंट मिला मेरे को। सो वही क्या नहीं रे, रुक दे। क्या हुआ था इंस्टाग्राम के अकाउंट को? पहले इंस्टाग्राम का करेंगे, बाद में आप इधर आओ, अनबॉक्सिंग स्क्रीन में आओ। मेरे भाई ने क्या किया था, पबजी में मतलब मेरा फेसबुक की आईडी थी, तो मेरे फेसबुक की आईडी पर उसका पबजी कनेक्ट था, मतलब इसका नहीं, मेरे बड़े भाई का। फिर मेरे बड़े भाई ने क्या किया, मतलब पबजी हैक कर रहे थे हम पबजी हैक करने गए थे। तो पबजी हैक करते वक्त क्या हुआ, पबजी हैक सक्सेस हुआ, बट मेरे भाई ने क्या किया, बड़े भाई ने, उसने पबजी के हैक की जो स्क्रिप्ट थी ना, उसके बट ने अलग ही स्क्रिप्ट लगा ली। तो स्क्रिप्ट लगाने की वजह से उसकी पबजी आईडी बैन हुए, और उसके पबजी आईडी में कितने यूसी थे, 4000 यूसी थे। तो 4000 यूसी थे, और उसने बहुत क्रेट ओपनिंग की थी, 10,000 क्रेट ओपनिंग। हाँ, बट उसका क्या हुआ था, उसका मोबाइल कंडीशन थोड़ा बैड था, मतलब मोबाइल साथ नहीं दे रहा था, इसलिए बोला वो थोड़ा चला हैक लगा के रैंक पुश करते। ऐसे वैसे कॉन्करर पे उसको जाना था, उसको मतलब ख्वाहिश थी कॉन्करर पे जाना उसको। तो वो बोला ESP लगा के जाते कॉन्करर पे। तो ESP BSP पेड लिया भाई ने, मतलब 1000 रुपए देके कुछ तो भी लिया था ना। हाँ, बट क्या हुआ, पबजी हैक सक्सेस हुआ, बट जी में हमने मतलब उसने अलग स्क्रिप्ट लगाई, और उसकी पबजी आईडी हो चुकी बैन। तो गाइस, वो बैन होने की वजह से पबजी आईडी, तो मैंने उसकी वजह से यूट्यूब पर मतलब वीडियो देखा पबजी अनबैन कैसे करना चाहिए। तो फिर मैंने देखा पबजी अनबैन कैसे करना चाहिए यूट्यूब पर। तो यूट्यूब पे गया और यूट्यूब पे सर्च मारा पबजी अनबैन, तो फिर उधर वीडियोज आए। तो उधर वीडियोज आने के बाद क्या हुआ, मैंने एक वीडियो देखा, तो उस पर व्यूज बहुत थे, मतलब 1 मिलियन तक एक व्यूज थे। तो मैं मतलब वो वीडियो पर टच किया और देखा क्या था। तो देखते वक्त क्या हुआ, देखा सब, उसने बताया आपकी बर्थडे डेट है 10 साल के लिए पीछे लेना है। तो मैंने क्या किया, फेसबुक आईडी खोला मेरी, मतलब मेरे पबजी आईडी नहीं, मेरी फेसबुक आईडी थी, बट पबजी आईडी उसकी थी। तो फिर मैंने फेसबुक आईडी खोला, और उसमें बर्थडे डेट मेरी पीछे ले जाने की वजह आगे ले जाए। तो मेरी बर्थडे डेट थी 2004। तो 2004 के बाद में मेरे को ले जाना था 1998। तो मैंने क्या किया, 1998 के बाद में 2020 किया। तो इधर ही मेरी गलती हुई, 2020 करने की वजह से वो फेसबुक वाला हैंग हुआ। तो मतलब हैंग हुआ, मतलब मेरे भाषा में हैंग हुआ। अभी तो पैदा हुआ और फेसबुक कैसा खोला है। तो फिर उसने क्या किया, मेरा फेसबुक बैन कर दिया। तो मैंने बोला जाने दो, मैं फेसबुक तो किधर वापरता हूँ, तो जाने दो, जो गाया वो इंस्टाग्राम के लग गए। तो गाइस, इंस्टाग्राम का मेरा अकाउंट फेसबुक से लिंक था, तो मेरे इंस्टाग्राम का अकाउंट भी गया। तो गाइस, हमने क्या किया है, इंस्टाग्राम को अभी मेल किया है कि ऐसा मतलब इसका ऐसा हुआ है। तो उनका रिप्लाई है कि 14 दिन में आपका इंस्टाग्राम अकाउंट वापस आ सकता है। क्वेश्चन मार्क लगाएंगे। तो मतलब अनबैन इंस्टाग्राम अकाउंट, मतलब बैन बिन कुछ हुआ नहीं है, मतलब है इंस्टाग्राम आपको दिखेगा, बट उधर लिख के आया था इंस्टाग्राम 14 डेज में अनबैन होगा। तो मैं देखूंगा इंस्टाग्राम बैन मतलब 14 दिन में होता है क्या नहीं हुआ। तो अच्छा ही है, 600 फॉलोअर थे भाई के, मतलब बहुत मेहनत लगी थी 600 फॉलोअर करने भी। आप मतलब देखो 0 से 600 तक फॉलोअर ले जाना बहुत मुश्किल है भाई। तो मैंने वहां तक ले जाया था, पर बैन हो चुका है। तो अभी 14 डेज में देखेंगे, नया अकाउंट तो खोला है। हाँ, तो जाके उस पर फॉलो करो, स्क्रीन पे भी है, इधर लिंक दिख रही होगी। सो गाइस, अभी अनबॉक्स करेंगे हम, उनको भाई का फोन है तो सस्ता अनबॉक्स करेंगे। पोको F1 है, 8GB रैम है, 256 इंटरनल स्टोरेज है गाइस। तो अबे भाई फट जा।
एडिशन आर्मर एडिशन का फोन मंगाया गाइस। 1000 रुपए एक्स्ट्रा लिए है भाई ने आर्मर। ओ भाई भाई भाई, ओ भाई पोको ये फोन सस्ता फोन। तो भाई अपना रुको रुक भाई, ना। इसमें मतलब ये है हमारा फोन। अबे इसको आप, हम अनबॉक्सिंग करेंगे मतलब वाला। मेड इन इंडिया गाइस, चाइना भी ना कुछ नहीं है, देख सकते हो आप। मेड इन इंडिया, हम चाइना से नहीं लेंगे कुछ। तो इसको अभी अनबॉक्सिंग करते हैं गाइस। आपके सामने का सस्ता सा कटर भी है। ओ भाई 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 इसको देते हैं फेंक कर। तो गाइस अच्छा फोन है। मैं इसलिए मतलब खर्चे में नहीं पड़ना था, मेरे को आईफोन ही लेना था। आईफोन बोला जाने दो, अभी लॉकडाउन भी है तो आईफोन नहीं लेंगे अभी। आईफोन लेंगे बहुत जल्दी लेंगे बट अभी नहीं लेंगे। बट अभी नहीं लेंगे। अभी इसको सस्ता सा अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ मैं, देख सकते हो आप। आपके सामने ही करता हूँ मैं। इसको भी कंटेंट मिला भाई, कंटेंट देख सकते हो आप। पोको फोन का ब्रांड है। तो गाइस करते हैं अनबॉक्सिंग करते। तो गाइस अनबॉक्स करने चले। तो रुको इधर से अबे ऐसे नहीं खोलते यार। सबर करो भाई भी है ना, सबर नहीं हो रहा भाई फोन देखने के लिए। तो आर्मर एडिशन का फोन है गाइस। इसमें क्या है? कवर है। इसमें कवर है। इसमें पावती पुस्तक भी इसका कुछ काम नहीं है इसको पढ़ने का। जब भाई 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 कवर अलग है ब्लैक कलर में, तो व्हाइट कवर का कैसा रहता है देख सकते हो आप। और व्हाइट कवर का कैसे रहता है, बाद में येलो पड़ता है, तो येलो नहीं पड़ेगा, आप देख सकते हो। सो वही। अबे यार फोन भी नहीं निकल रहा इसका। रुक, ऐसा नहीं निकालते, ऐसा करते और ऐसा मारते तो ये फोन ऐसा आ जाएगा। गाइस इसको इसमें कितना वाट का 27 वाट का चार्जर है गाइस, सुपर फास्ट। और आर्मर एडिशन में मंगाया मैंने इसको। एक्स्ट्रा चार्ज लगेगा इस आर्मर एडिशन के लिए। और अबे क्या कर रहा है भेंडी। और ये 27 वाट का चार्जर इसको मिला है मेरे को। इसमें हेडफोन नहीं आता। और इसको ये कवर आया है। और अपना सिम इंजेक्टर टूल बोलते हैं, इसके अंदर छोटा सा दिख रहा रहेगा आपको सिम इंजेक्टर टूल। इसको इसका यूज सिर्फ आपको पता है। आपको इसका सिनेमैटिक शूट दिखाता हूँ मैं, सिनेमैटिक देखकर एंजॉय। Tell me where you came from. This doesn't make sense at all. You've been by my side all along. Feels like we've been here before. Tell me where you came from. This doesn't make sense at all. You've been by my side all along. Feels like we've been here before. सो गाइस आपने सिनेमैटिक एंजॉय किया मोबाइल का, तो अभी इसकी कैमरा कैसा है वो दिखाऊंगा आपको। और ये देखो कुछ मतलब इतना पुराना है मोबाइल बट अच्छा है भाई। मतलब पुराना मतलब 2019 का है। कैमरे की क्लैरिटी भाई अच्छी, क्लियर कट कैमरा। 48 मेगापिक्सल गाइस, अच्छे कैमरा है। कैमरा भी अच्छा है, प्रोसेसर भी अच्छे है। स्नैपड्रैगन 845 खतरनाक। तो ये वीडियो को अभी एंड करेंगे। आपको बहुत बोर हुआ होगा बग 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 सुनकर मेरी, तो ये वीडियो को एंड करते। आई होप गाइस ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना, उसके साथ बेल आइकन को भी दबाना। और गाइस मेरे भाई का फ़ोन कैसा था वो भी कमेंट में जाके बताओ मेरे को कैसा था, अच्छा है या नहीं। जिसके पास सेम फ़ोन उसको कैसा लगा चला कर। सो वही, तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।